देहात के शाम के खूबसूरत माहौल में आप दोस्तों को विलेज के एक ऐसे एरिया में लेकर आए हैं जो कि हमारे एनिमल्स के लिए बहुत ही अच्छी जगह होती है, क्योंकि ये घास और दरख्तों की फील्ड होती है। यहाँ पे देहात के लोग अपने एनिमल्स को लेकर आते हैं, क्योंकि मुख्तलिफ़ किस्म के जानवर पाले जाते हैं देहात में, ख़ास तौर पे डोंकी एनिमल वाइट कलर वाला या ब्राउन कलर वाले, जो कि यहाँ पे आप देख रहे हैं मौजूद है। यहाँ इस देहात के अंदर होते हैं और वॉकिंग के लिए, इंजॉयमेंट के लिए, घास के लिए इस किस्म के फील्ड में लाए जाते हैं, जो कि आप इस फील्ड में देख सकते हैं। आप दोस्तों को एनिमल कैसे लगे अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। चैनल पे न्यू है सब्सक्राइब करें, वीडियो पे लाइक करें, शेयर करें। शुक्रिया।